नमस्कार दोस्तों, मैं नैना आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल टेक बज़ में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि एक सिक्योरिटी सिस्टम जो मैंने आज ही ऑर्डर किया है eBay.in से। ओके, उस डिवाइस के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ। सिक्योरिटी कैमरा, जैसे हम बाहर लगाते हैं सीसीटीवी वगैरह, उस टाइप का कैमरा। ओके, उसके बारे में मैं आपको आज बताने जा रही हूँ। चलिए देखिए, स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, मैंने एक लिया है। यहाँ आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा 100% ओरिजिनल क्लेवर डॉग 720p मिनी सिक्योरिटी स्मार्ट आईपी कैमरा विथ वाईफाई H.264 वायरलेस। ये वायरलेस है, जो कि 2100 में मुझे ऑफ़र प्राइस में मुझे मिला है, जो कि मैंने ऑर्डर किया है। यहाँ ऑर्डर अमाउंट भी आपको दिखाई दे रहा होगा। चलिए देखते हैं, ओपन करके देखते हैं कि अंदर कैसा है ये प्रोडक्ट। ओके, थोड़ा सा समय लगेगा इसको ओपन करने में। देखिए, कुछ इस तरह की पैकिंग आई है इसके साथ, आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा जी। काफ़ी अच्छी तरह की पैकिंग की गई है, ताकि ये प्रोडक्ट को किसी भी तरह का डैमेज ना हो। इससे कुछ ज़्यादा ही मजबूत पैकिंग करके दी है इन्होंने। देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ क्लेवर डॉग स्मार्ट कैमरा। ये एक वायरलेस कैमरा है दोस्तों, जो आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो, पोर्टेबल कहीं भी लगा सकते हो। ओके, किसी भी तरह से आप यूज़ कर सकते हो, या फिर चाइल्ड पे नज़र रखने के लिए, बच्चों पे नज़र रखने के लिए, या फिर आपका बाहर, या फिर आप घर में रख सकते हो कहीं भी, या फिर हिडन कैमरा की तरह भी यूज़ कर सकते हो आप इसे। चलिए देखते हो ओपन करके। यहाँ आपको मैं बता दूँ, स्टेटमेंट वाईफाई कनेक्टिविटी है, सॉरी जी, यहाँ वाईफाई कनेक्टिविटी है। और एक्चुअली ये पूरा वायरलेस प्रोडक्ट है। इसे इंस्टॉल कैसे करना है, यहाँ ऐप के बारे में दिया गया है। क्लेवर डॉग ऐप हमें प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा, फिर साइन अप करना पड़ेगा। ओके, इसके बाद जो है हम इसे यूज़ कर सकते हैं, होम पेज से वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं। आप क्लियरली देख पा रहे होंगे डिस्क्रिप्शन में। देखिए, मैं आपको डिस्क्रिप्शन भी दे दूँगी इसके बारे में, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप देख लीजिएगा। और हम अगर मॉडल की बात करें, डॉग AW है ये। लेंस जो है इसका कलर लेंस वाइड एंगल है। वीडियो एनकोड और डिकोड H.264। रिजोल्यूशन जो है 720 टू 576, और वॉइस इनबिल्ट माइक्रोफोन एंड स्पीकर है। स्टोरेज जो है माइक्रो SD सपोर्ट करता है 32 GB का। ओके, VLAN वायरलेस का है। वर्किंग टेम्परेचर -10 to 60 डिग्री सेल्सियस में भी काम करता है, या वो भी इंडोर में। ओके, आप यहाँ देख सकते हैं इसके फीचर्स जो है, रिमोट कम्युनिकेशंस और स्मार्ट वीडियो, PP टेक्नोलॉजी, होम केयरिंग, मोशन डिटेक्शन, स्प्लेंडिड कैप्चर। चलिए देखते हैं दोस्तों ओपन करके इसे। कुछ सील वील तो नहीं दिया है इन्होंने, पता नहीं ये अंदर कैसा होगा, मुझे भी ठीक से आइडिया नहीं है, क्योंकि मैं भी फर्स्ट टाइम ओपन कर रही हूँ उसे। तो ये कुछ ऐसा चार्जर है, ट्रैवल चार्जर यहाँ पे लिखा है 100 to 240 VAC का। ओके जी, ये कुछ इस तरह का चार्जर है। इसे हम ओपन करके भी देख लेंगे कैसा है ये अंदर जी। जी, ये चार्जर है।
देखिए आपको दिखाई दे रहा है यहाँ चार्जर क्लैरिटी से इसके पूरे, और यहाँ लिखा है मेड इन चाइना। चलो इसके बारे में बाद में बात करते हैं, देखते हैं। और इसमें क्या क्या है। इसमें जो है मेन डिवाइस है। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं माइक, वाईफाई, पावर। यहाँ वाईफाई का बहुत ही अच्छा सा सिंबल दिया गया है वाईफाई के बारे में। और यहाँ जो है आप देख सकते हैं 5 वॉट्स इनपुट है, 500 mAh सॉरी, मेड इन चाइना है ये भी। क्लेवर डॉग स्मार्ट कैमरा यहाँ क्लियरली दिखाया गया है। मॉडल डॉग A1W। ओके, यहाँ बारकोड भी इसका ठीक तरह से दिखाई दे रहा है। अब ये कितना ओरिजिनल है कितना डुप्लीकेट है अभी तक तो कुछ प्रूव नहीं हुआ है। देखने में तो एकदम ओरिजिनल लग रहा है ये, और शायद हो भी सकता है। देखिए यहाँ TF मतलब SD कार्ड पोर्ट दिया गया है। इसमें आप मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हैं। और इससे यहाँ चार्जर, और यहाँ जो है शायद माइक है, ये नहीं माइक यहाँ है। ओके, और इसमें क्या क्या है बोले तो ये जो है मतलब इंस्टॉल करने के लिए है। जैसे आप वॉल्स को अगर माउंट करना चाहते हैं तो उसके लिए काम आएगा ये। और इसका डेटा केबल दिया गया है, चार्ज करने के लिए डेटा केबल भी की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर चार्जर के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं आप इसे। इसके बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, सबको पता ही होता है। और ये जो है माउंट, ये जो है माउंट, इससे आप माउंट कर सकते हैं इसे कुछ इस तरह से, शायद इस तरह या फिर यस राइट इस तरह। ये जो है 360 डिग्री का माउंट है। स्टैंड जो है 360 डिग्री घूमता है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, आप जैसे चाहो वैसे घुमा सकते हैं उसको। अब ये कितना वर्क करता है, कैसे वर्क करता है, इसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी दोस्तों। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और मेरे चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।